आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने Redmi या फिर MI के फोन में WhatsApp नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे ठीक कर सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फोन में आपको सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर या फिर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा ऐप नोटिफिकेशंस, इस पर क्लिक करिए। यहां पर आपके फोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करके यहां पर सर्च कर लेना है व्हाट्सएप को। तो व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ प्लेइंग साउंड। अगर आपका ये बंद रहता है तो आप इसे चालू कर दीजिए और अलाउ वाइब्रेशन यहां पर आप इसे भी चालू कर दीजिए। बट यहां पर हो सकता है आपको ये सारे ऑप्शन अगर नहीं मिलते हैं तो हो सकता है आपका जो फर्स्ट ऑप्शन होता है मेन ऑप्शन शो नोटिफिकेशंस, अगर आपका ये बंद रहता है तो आप इसे चालू कर दीजिए। चालू करने के बाद ये सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे और अलाउ प्लेइंग साउंड और अलाउ वाइब्रेशन यहां से आप ऑन कर सकते हैं। अब आपको बैक आ जाना है। उसके बाद सेटिंग्स में आकर नीचे एप्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए। एप्स पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा मैनेज एप्स, इस पर क्लिक करके आपके फोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। यहां पर आपको ऊपर की तरफ राइट साइड में 3 डॉट पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस, इस पर क्लिक करिए और यहां पर आपको मिलेगा रीसेट ऐप्स का एक ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। ये करने से आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। आपकी जो ऐप्स की सेटिंग्स गलत हो जाती है वो सारी सेटिंग्स ठीक हो जाएगी। अब आप चेक कर सकते हैं आपकी व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन की साउंड की प्रॉब्लम जो आ रही थी वो फिक्स हो जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।